फोटो लेगा ठीक है। सिमन के लिए चल जाओगे मतलब इनके सिमन बहुत महंगे महंगे होंगे ना असली मेला तो यही हो जाएगा। बेच रही हो जब बेचना ही आपने कितने में लिया था बचपन से? HLDB इसे यहीं दे दो, देख लूँगा बांध। अरे तुम बढ़िया खाने में मैंने तो खा के देख लिया। मुझे भैया फ्री में दे रहे हैं भैया भाई आप बताना आप बहुत वैरायटी है। काला पीला आम मशरूम का सब कुछ आ रहा है जी। यहाँ खट्टा डीजे चल रहा है जी थोड़ा सा खट्टी मिट्टी। ले जा रहते हैं साला कोई नहीं मानता है तुम क्या कोई था ना तुम्हारे यही चल रही शारदा के टाइम शारदा के ही लगाते थे। अब से पहले हम ये लगाए थे 12-13 में वही लगती थी। सीढ़ी आधार किले तो जाए नहीं आगे को आजा इतना लगा जा पानी के बीज लोगों पे एक मैं जो किसान भाई खेती करते हैं उन सभी से मेरा कि अगर आप अपने साथ में आधार कार्ड लिए हुए तो अपना एड्रेस नोट करा के क्रॉप केयर फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्टॉल से अपना का सान और पंजाब किसान नीली रावी नस्ल का सान
रिंग नंबर 2 में है। जो भी पशुपालक भाई मेरे आप इनको जरूर देखें। कैसी किस्मत है बेचारी, एक हम भी चाह रहे हैं। किसका टेंट चला ही है ये इन्होंने लगा रखा कोई अभिनव के दोस्त क्यों बना सुनील पहुंच कर दिखा अभिनव के दोस्त यहाँ पर बहुत ये लगेंगे जैसे ये होता दिखाने सुंदरता में लगेगी। मिल्क ब्यूटी हाँ मिल्क ब्यूटी लगेगी। वही बस कैसे रही है पस्सी कैसे रही जाऊं बेबेरी में उसकी गली ना जल्दी ठीक था। वीडियो तो बना लो कोई सा। ऐसा लग गया मेरे रतन ने वो जोड़ के किनारे है बैठी। सोच जाऊं बेबेरी में उसकी गली ना जल्दी ठीक था। ऐसा लग गया रोग मेरे रतन ने वो आके घेरे। दिल रे वे रोंदा और चीख दो। तू हो ना हो चले जाएगा पो इन आँखों में सूरत है। ये दिल मेरा प्यार का मंदिर इसमें तेरी ही मूरत है। मैं तेरा पता सभी से ऐसे पूछती हूँ। मैं तेरे प्यार में पागल ऐसे घूमती हूँ। जैसे मैं व्याकुल राधा मोहन को ढूंढती हूँ। मैं तेरे प्यार में पागल। वाह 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 राम सही भाइयों को आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube देसी दुनिया 360 में। उम्मीद करते हैं अपने सारे भाई ठीक ठाक होंगे। देखो हमारे सामने परवीन फौजी जी खड़े हैं जो अब राम राम जी सबसे पहले जिनके 14 लाख सब्सक्राइबर हो चुके हैं यूट्यूब की फैमिली में जुड़े हुए हैं। मेले का आयोजन कराया और आप जो उनके लिए वीडियो बनाते हो सिखाते हो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। परवीन भाई जैसे कि आप मेरठ में आए हो तो मेरठ के जो मेला था आपको कैसे पता चला मेरठ के मेले के बारे में? सर ये तो आजकल मीडिया के द्वारा आप लोगों ने यूट्यूब पे डाली उससे पता चल जाता है भाई कब मेला होने वाला है। और मैं जो उत्तर प्रदेश की जनता को यही कहना चाहता हूँ अगर आपके पास कोई पशु तैयार नहीं है तो आप मेले को देखने के लिए पहुँचे। देखने से भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। पशुओं में क्या कैरेक्टर देखे जाते हैं, कैसे उनको रखा होता है, कैसे उनकी संभाल होती है, कैसे उनकी मालिश होती है। तो इस वजह से आप भी एक दिन ऐसा शौक लगेगा कि आप भी जो मुर्रा नस्ल में आगे बढ़ने का। तो आपका जो मुर्रा नस्ल का जो बच्चा है जी ये लगभग ये कितने साल का होगा जी? सर मेरे पास 3 बुल हैं। जो भारत का नंबर 1 बुल है जो शेरा फौजी जिसका भाई मदर रिकॉर्ड 26 kg 466 ग्राम पीडीओ दर पीडीओ का 35 सालों का रिकॉर्ड है। नानी भी उधर ही है, माँ भी उधर ही खड़ी है और उसका जो फादर साइड है पीसी 575 का। यानी कि बात करें जितने भी सीमन बुल पे हैं तो 35 सालों का अगर करें तो पीढ़ी दर पीढ़ी का रिकॉर्ड उसका बनता है। इसलिए आज शेरा फौजी भारत का नंबर 1 बुल है। नंबर 1 इसलिए नहीं कि वो सरकारी मेलों में चैंपियन रहा है, इसलिए नहीं, उसका इसलिए नंबर 1 है कि जो उसके बच्चे आते हैं और जो उसका पीढ़ी दर का रिकॉर्ड है। तो उसके बाद
बात करूं, मेरे पास सम्राट फौजी है। सम्राट फौजी भी भारत का वो बुल है जिसकी नानी का रिकॉर्ड 26,500, दादी का रिकॉर्ड 26,200। और उसके बाद करूं तीसरा बुल ये है मेरे पास अंगद फौजी, जिसने लगातार 3 स्टेटों में पोजीशन हासिल करी है। आज चौथा स्टेट उत्तर प्रदेश का है और अभी इसका रिंग शुरू होने वाला है। तो भगवान से प्रार्थना करेंगे, उम्मीद करेंगे कि अच्छा शतानु दे जी, उसमें भी जो परफॉर्मेंस रहता है वो भी अच्छा परफॉर्मेंस रहे, क्योंकि भारत का एकमात्र बुल है जो HLDB H56 है जी, पूर्व तक का रिकॉर्ड आपके पास इसके पास जुड़ा हुआ है जी। और दूर दूर के उत्तर प्रदेश की जनता का धन्यवाद करना चाहता हूं जो इतनी दूर से आए और अपने शेरा फौजी और सम्राट फौजी के जो सीमन लेकर के जाते हैं। भाई ने भी सीमन ले, कहाँ से है सर आप? मैं तहसील जिला रामपुर से हूँ। तो आपने कैसे पता चला सीमन का? भाई कौन से यूट्यूब देखने के बाद मुझे पता चला, मुझे शौक हुई और ऐसे इस तरीका से हो गया जैसे कि ज़्यादा शौक होने से जैसे दिमाग में कीड़ा बस गया, उसी हिसाब से मैं इसे जो सीमन लेने आया। तो फौजी भाई जी का जो व्यवहार था और उनसे बातचीत करने के बाद और सीमन की क्वालिटी के बारे में आपका क्या विचार रहा जी? सीमन 1 नंबर और फौजी साहब का विचार सर्वश्रेष्ठ 1 नंबर जी, एक बढ़िया रहा जी एकदम। और हम उम्मीद करते हैं कि इस बुल का आज जो इनाम होगा वो जरूर लेके जाएगा, जैसे कि भगवान से हम ये दुआ करते हैं कि फर्स्ट नंबर पे आए। आप भी सर दिखाएं और बहुत बहुत धन्यवाद सर ने जो शुभकामनाएं दी है, आशीर्वाद दिया है। भगवान जरूर खुले और ये पहले नंबर पर ही आए। तो आपका जो ये बुल है इसकी कुछ क्वालिटी गिना दीजिए आप। सर क्वालिटी मैंने बताया, जो इसका नाम अंगद रखा है उसके भी पीछे कारण था। इसने लगातार सबसे पहले सर्वप्रथम पंजाब मेले में पार्टिसिपेट किया था, तो उधर इसने प्रथम स्थान हासिल किया। फिर उसके बाद कुरुक्षेत्र ले गए तो उधर भी इसने भाई पोजीशन हासिल की। फिर उसके ले गए हम राजस्थान श्री गंगानगर में, उधर भी इसने पोजीशन हासिल करी। लगातार 3 मेलों में पोजीशन हासिल करना कोई छोटी मोटी बात नहीं, बहुत बड़ी बात होती है। और इस वजह से इसका नाम अंगद रखा कि जिस मेले में भी जाता है तो उसका स्थान अंगद की तरह अपना पैर जमा के जाते हैं सतयुग में तो रावण के पूरे परिवार से अंगद का पैर ना पड़ा। जी जी जी, ये कलयुग का अंगद है, अंगद है और श्रेष्ठ है। और उत्तर प्रदेश में आज अपने पैर की छाप छोड़ के जाएगा ये वाला अंगद जी। तो क्या बात है जी, और पूरे भाइयों का कहेंगे आपके चैनल पे भाई जैसा भी रिजल्ट आए आप दिखाना और ये ऐड करना। और जैसे भी जितने भाई हमारे वीडियो देख रहे हैं और ये अंगद को देख रहे हैं आप, तो अंगद आपको कैसा लगा? और फौजी भाई से बातचीत करी हमने, वो कैसा लगा आपको वो भी जरूर बताइएगा। तो एक बार पूरा दिखा दो जी सर। ये देखो जी, देखो जी, ये अंगद है। क्वालिटी लगाओ, पीछे से लगाओ, और जो इसकी जो डेस्टिनी साइड है जिसके साइड